हेलो एवरीवन, मैं नेम इज़ ज़मीर अहमद, एडवांस ऑटो इलेक्ट्रिकल। दोस्तों, आज एक छोटा सा वीडियो और हमारे के इशू टेस्टर वर्जन 3 के ऊपर और कंप्लीट की टेस्टिंग करते हुए और हमारा MX 900 के ऊपर एक छोटा सा वीडियो बना रहे हैं। इस प्रकार का फॉल्ट आता है तो क्या क्या आपको देखने को मिलेगा और किस तरह का स्कैनर में कोड नहीं आना चाहिए, नहीं आएगा तो गाड़ी स्टार्ट होगी या नहीं होगी। आज मैं कंप्लीट आपको इसके बारे में डिटेल से बात करता हूँ। ये हमारा वैग ग्रुप का पूरा कंप्लीट ECM किट है। ECM और क्लस्टर और चाबी, ठीक है। और चाबी को बाहर निकालता हूँ, इग्निशन को ऑन करता हूँ। देख सकते हैं हमारा जो क्लस्टर के अंदर नो की फाउंड बोल के आ रहा है, ठीक है। चाबी मैं इसके अंदर डाल दिया हूँ और इग्निशन को ऑन करता हूँ। अभी कोई एरर कुछ नहीं है, ठीक है। अभी गाड़ी के अंदर मसला ये है, गाड़ी जैसे ही हम गाड़ी स्टार्ट करते हैं, गाड़ी स्टार्ट होकर तुरंत गाड़ी बंद पड़ती है। तो हम उस कंडीशन में हम दो चीज़ देखते हैं। सबसे पहली चीज़ हम ये देखते हैं, जो हमारा सिक्योरिटी सिस्टम है वो आउट तो नहीं है, जो हमारी चाबी है वो सिक्योरिटी आउट तो नहीं है। तो इसके हिसाब से अपने को सिक्योरिटी सिस्टम तो ओके लग रहा है और बिना स्कैनर लगाए भी अपने को मालूम पड़ जाता है, ठीक है। और दूसरी बात, हमने इस किट के अंदर एक चीज़ ऑब्जर्व की है, जो हमारा टेम्परेचर है, कूलेंट टेम्परेचर है, वो बिल्कुल हाई जा रहा है, ठीक है। 140 डिग्री प्लस जा रहा है। तो इसका मतलब जाहिर से बात है गाड़ी ओवरहीट कंडीशन में गाड़ी है, ठीक है। वो ECU के थ्रू फॉल्ट आता है, ओवरहीट में गाड़ी है। तो इस कंडीशन में गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। गाड़ी स्टार्ट होगी, गाड़ी तुरंत बंद पड़ जाएगी। देख सकते हैं हमारा जो मशीन के ऊपर देख रहे होंगे, कूलेंट का जो फ़ैन का है वो बहुत ज़्यादा ब्लिंक कर रहा है और इसके अंदर भी फ्लैक्चुएट कर रहा है। तो इसका मतलब ये ECM के अंदर प्रॉब्लम है। वो ECM को हम रिपेयर करेंगे और उसके साथ साथ ही मैं आपको ये भी बता देता हूँ और हमारे MX 900 के अंदर किस प्रकार से ये गाड़ी स्कैनिंग होती है। ये हमारा जो किट आई है बेंगलोर से आई है, महराज भाई, ठीक है। देख रहे हैं इनका कस्टमर का नंबर है, हमारे पास भेजे हैं, क्योंकि अक्सर इनसे हमारे पास बहुत सारे गाड़ियाँ के काम आते हैं, ठीक है। कश्मीर के रहने वाले हैं, तो इनसे बहुत सारे मुझे आइटम्स आते हैं रिपेयर करने के लिए। तो आज मैं स्टेप बाई स्टेप में आपको बताता हूँ। इग्निशन ऑन किया, गाड़ी एक बार स्टार्ट करके आपको बता देता हूँ लाइव प्रूफ। देख सकते हैं गाड़ी स्टार्ट हुई, तुरंत गाड़ी बंद पड़ गई, ठीक है। RPM देख सकते हैं। अभी मैं गाड़ी को स्कैन करता हूँ, डायग्नोस में जाऊँगा। प्रॉपर तरीका स्कैनिंग करने का मैं आपको पता, ऑटो स्कैन में जाता हूँ, ऑटो डिटेक्ट में जाता हूँ। ये मेरा ऑटोमेटिक पिन नंबर आ चुका है। ओके किया, 80 गाड़ी है ये, ओके किया। कोई भी हमारा टेक्नीशियन कोई भी स्कैनर लेता है या कोई भी XYZ कोई भी कंपनी का स्कैनर लेता है, तो उस बंदे को प्रॉपर डायग्नोस्टिक कोड्स की इल्म होना चाहिए और नॉलेज होनी चाहिए। नॉलेज नहीं है तो स्कैनर कोई भी लेके कोई मतलब नहीं है। तो प्रॉपर तरीका उसके अंदर कौन सा कोड बनना चाहिए, कौन सा कोड नहीं बनना चाहिए, कौन सा कोड बनेगा तो गाड़ी स्टार्ट होगी, कौन सा कोड नहीं बनेगा तो गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी, ये सब बेसिक इन्फॉर्मेशन आपको होनी चाहिए। अभी जाऊँगा डायग्नोस के अंदर, अभी जाऊँगा कंट्रोल यूनिट के अंदर, इंजन के अंदर जाऊँगा। ट्रबल कोड, जितने भी कोड आ रहे हैं एक बार मैं क्लियर कर देता हूँ। देख सकते हैं जितने भी कोड आ रहे हैं एक बार क्लियर कर देता हूँ। एक बार बैक आता हूँ, इग्निशन को बंद करता हूँ, इग्निशन को ऑन करता हूँ। देख सकते हैं इसके अंदर कूलेंट पंप 2 सर्किट ओपन का कोड बन रहा है, ठीक है। बैक आ जाता हूँ। कूलेंट पंप सर्किट ओपन का कोड बन रहा है, इसके कारण अपना गाड़ी तो स्टार्ट हो जानी चाहिए और ठीक है। और एक दूसरा कोड आ रहा है कूलेंट टेम्परेचर सेंसर 1 सर्किट लो। ये जब कोड बनता है तो गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी, गाड़ी स्टार्ट होकर तुरंत गाड़ी बंद पड़ जाएगी। तो ये सब बेसिक इन्फॉर्मेशन जो होती है ये आपको बहुत अच्छे तरीके से बारीक से आपको मालूम होना चाहिए। ये कोड बनेगा तो गाड़ी स्टार्ट होगी या नहीं होगी, क्योंकि सारा हमारा जो भी हम डिसाइडमेंट जो करते हैं डायग्नोस्टिक टूल के थ्रू, हम बहुत सारा डिसाइडमेंट ले सकते हैं क्या ECM के अंदर प्रॉब्लम है या गाड़ी के अंदर प्रॉब्लम है। अभी मैं आपको दिखाता हूँ, बैक आता हूँ, डेटा स्ट्रीम में जाता हूँ, इंजन कूलेंट का टेम्परेचर में चेक करता हूँ, क्योंकि मशीन के ऊपर तो मैं 90 डिग्री में रखा हूँ, ठीक है। इंजन कूलेंट टेम्परेचर 150 आ रहा है, ठीक है। जैसे ही मैं इधर कम करूँगा या ज़्यादा करूँगा कुछ भी इधर चेंजेस नहीं हो रहा है, तो इसका मतलब ये है ओपन सर्किट
यानी ओपन सर्किट गाड़ी के अंदर हुआ तो टेम्परेचर ओवर हाई आ जाता है। ओवर हाई आ गया तो गाड़ी स्टार्ट होगी, गाड़ी बंद पड़ेगी। तो ये ईसीएम के अंदर प्रॉब्लम है, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है। तो मैं ईसीएम रिपेयर करने के बाद मैं आपको यही वीडियो को कंटिन्यू करता हूँ। और अभी गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है और टेम्परेचर हाई है, इसके कारण गाड़ी स्टार्ट होने के लिए नहीं देगा। तो ऑटोमेटिकली वो इंजन समझ जाएगा गाड़ी मेरी जो इंजन है वो ओवर हीट है। मैं हीट कंडीशन में गाड़ी को स्टार्ट करूँगा या चलाने के लिए कस्टमर को दूंगा तो गाड़ी में जाके बहुत सारे प्रॉब्लम आ सकती है। इसके वजह से ये जो हमारा ECU है, इंजन कंट्रोल मॉड्यूल, जो हमारा दिमाग है, इसके थ्रू, इसका गाड़ी का जो दिमाग है इसके थ्रू उसको बंद कर देता है। ये बहुत अच्छी बात है, तो ऐसा ही होना चाहिए। तो इसके अंदर प्रॉब्लम है, ये रिपेयर करने के बाद मैं आपको बताता हूँ। ठीक है दोस्तों, देख सकते हैं जो हमारा इंजन कूलेंट टेम्परेचर का कोड बन रहा था वो हमने अभी ECM को रिपेयर कर लिया है। देख सकते हैं ये EDC 17C46 वाला ECU है। और मैं पावर को ऑन किया हूँ, इग्निशन को ऑन किया हूँ, गाड़ी क्रैंकिंग करता हूँ, मेरा RPM उठा है और मेरी गाड़ी भी स्टार्ट है। चारों इंजन प्रॉपर फायर हो रहे हैं। और साथ ही साथ में आपको इंजन का जो डेटा स्ट्रीम है वो भी आपको बता देता हूँ। इस प्रकार से हमारा ECU रिपेयर होता है। पहले 150 डिग्री का कुछ इसके अंदर डेटा स्ट्रीम के अंदर बता रहा था। अभी देख सकते हैं इंजन कूलेंट टेम्परेचर 19। जैसे जैसे मैं इधर बढ़ाता जाऊंगा वैसे वैसे इधर बढ़ता जाएगा। देख सकते हैं जैसे जैसे कम करूंगा वैसा कम होगा, जैसे बढ़ाऊंगा वैसे बढ़ता जाएगा। पहले इधर कोई ऑपरेट नहीं हो रहा था, यानी काम ही नहीं कर रहा था। ठीक है, इस प्रकार से हमारा ECM को रिपेयर होता है। जो भी भाई को ECU रिपेयर करवाना है या इक्विपमेंट चाहिए या डायग्नोस्टिक टूल्स चाहिए वो हमारे से कांटेक्ट कर सकते हैं। बेस्ट प्राइस में हम आपको अवेलेबल करवाएंगे। थैंक्स फॉर वॉचिंग।